Hello everyone, welcome once again to this CEC Gurukul live lectures. So in our series of mathematics, the current series, which is actually on the applications of mathematics, its utility, and in fact we are considering how useful is mathematics for this world. So in this series we have already had 4 to 5 lectures. And we have seen in the last 2 lectures, we were discussing about the nature of mathematics, what makes mathematics so versatile, so useful that it is universally applicable and it plays a very important field in almost every walk of our life, every sphere of our life. So, we were, as I told you, discussing, trying to explore the nature of mathematics, and while doing this, we found that mathematics actually is dealing with numbers. It helps us in finding and recognizing patterns, developing spatial understanding, and the basic crux of mathematics, the pillars of mathematics, the basic things that we study in mathematics are quantity, structure, space, and change. It also provides us the necessary tools for formalizing the phenomena going on around us. For example, if the things are moving on the road, we have to see how they are moving, what are the physical actions going on, the physics behind them, and that physics actually is studied with the help of mathematics. And there are natural phenomena going on. We always try to study what is there around us, the world around us, how things move, how things fall, all these things, and we have to derive conceptual things out of them, and we have to explain them in very unambiguous terms so as to develop theories and to understand them. So, mathematics actually helps us in developing logical thinking skill. What it means is that any student who studies mathematics will be very logical in his reasoning. He will in fact form a habit of reasoning. He or she will have strong problem solving skills and skills to recognize patterns. This we have seen that as a student enters school, that means in class 1 through class 8 to 12 and then till college, all these skills, till whatever stage he studies mathematics, these skills keep on helping him. Also, the most important thing about mathematics is, as I already emphasized on this, it helps us in understanding real life problems. Not only understanding them, it also helps us in formulating them mathematically and providing solution to these real life problems which come across, which we actually deal with every time. Jab bhi hum apne aas paas dekhte hain to hume kai tarah ki problems nazar aati hain, different fields of areas mein, environment mein, ecology mein, सोशोलॉजी में, उन सब में जो भी हमें रियल लाइफ प्रॉब्लम्स आती हैं उनको सॉल्व करने के लिए हम मैथमेटिक्स का यूज़ करते हैं, और यही सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है मैथमेटिक्स की, और यही उसको वर्सेटाइल बनाती है. सो व्हाई इज इट्स सो वर्सेटाइल? इट्स वर्सेटिलिटी एक्चुअली कम्स फ्रॉम द फैक्ट दैट इट कैन टेक अस फ्रॉम कंक्रीट थिंग्स टू एब्स्ट्रैक्ट एंड फ्रॉम एब्स्ट्रैक्ट थिंग्स टू कंक्रीट थिंग्स. And the strength of mathematics actually lies in what we call as mathematical modeling. In one of the lectures I discussed that mathematical modeling starts as early as class 6, when you are given some word problems, you form mathematical equations with the help of them and solve them. We will definitely be having some special series on mathematical modeling separately, but mathematical modeling we have been using everywhere. When we are saying that there is a problem, say I gave you an example of a traveling salesman problem. He has to travel to certain offices, say in a month, and one has to plan how he
he should move, that means from point A, so office A to office B, then to C, then to D, and so on. Suppose he has to go to 50 offices in a visit, 50 offices in, say, in 3 months, how should he plan his route so that the cost is minimum? This is a problem which is a real business problem. The company would like that the person visits every office as scheduled, but the cost should be minimum. These things we'll study in more detail later on. So, also in the last set of lectures, say last one lecture for example, we also try to see actually what we are studying in mathematics. So, what is its subject matter? So, we saw that a student starts from arithmetic, geometry, algebra, then we pass on to calculus, analysis, complex analysis, mechanics, statistics, numerical methods, so many things. And by the time one graduates and does a post graduation in mathematics, he is familiar with so many things which are developed in mathematics to help other fields. For example, algorithms. Suppose you are a very simple problem I take, how to solve a quadratic equation. You know that when a quadratic equation is given, it will be something like ax square plus bx plus c. So, x square, x, they are all fixed. What you have to vary, what is different in one quadratic equation and in other quadratic equation, the value of a, b and c. That means, if you want to find a solution, you have to write an algorithm for it, that given a quadratic equation, just read what is a, what is b, what is c. Then you take square of b, subtract from it 4ac, take the square root, then the formula is minus b plus minus under root b square minus 4ac upon 2. Everybody knows it, anybody who has studied a little bit of mathematics. So, that is just beginning of an algorithm of solving a quadratic equation. Similarly, you have matrices, finding inverse of a matrices, it has an algorithm and so many things. Not only this, you come to the highest problems. I mean, highest level problems which we come across, say, in computer science. So, for every whatever software is made in computer science, and if you perform some actions in that, so there is some algorithm which has already been fed into that software how to perform it. So, all these things actually are not exactly mathematics, but mathematics gives us how to solve problems using some methods, and those methods are nothing but algorithms. It also gives help us in giving, finding out and organizing and constructing algorithms for other problems which actually are not arising in mathematics. And we also in the last lecture saw that we cannot differentiate between pure mathematics and applied mathematics, and we read about some talked about some of the great scientists like Newton, Einstein, Maxwell, who were not actually mathematicians. They were people from physics, they were scientists, but they developed pure mathematics as well, and we emphasize the fact that pure mathematics should not be differentiated from applied mathematics, and there is no, the line between them is very thin. You do not know when you are jumping from pure mathematics to applied or from applied to pure. And other branches like topology, they seem to be very pure in nature. Like if you talk of harmonic analysis, somebody who wants to study harmonic analysis must be very good at topology, reanalysis, complex analysis, all of them combined, only the measure theory for example. And then only one can come to think of studying harmonic analysis. Now, we take up some of these branches one by one and see what the branches are, what their subject matter is, what are their applications. And as I also said last time, that kisi bhi particular subject ki जॉब ऑप्शंस हैं, क्योंकि हम करियर ऑप्शंस पे भी बात करना चाह रहे हैं थोड़ा, तो इसलिए किसी भी पर्टिकुलर सब्जेक्ट में
किस तरह के करियर्स हो सकते हैं वो इस पर डिपेंड करता है कि उसमें कितने एप्लीकेशंस हैं, कितने डिफरेंट फील्ड्स में उसको अप्लाई किया जा सकता है, क्योंकि उनकी एप्लीकेशंस ही जिस जिस फील्ड में होती हैं वही हमारे जॉब, वहाँ पर ही हमारे जॉब ऑप्शंस होते हैं. तो टुडे विल टेक अप सम फील्ड्स एंड पर्टिकुलरली स्टैटिस्टिक्स. मैंने पहले भी कहा था कि स्टैटिस्टिक्स मैथमेटिक्स का फोर फ्रंट है, बिल्कुल आगे चलकर जो काम करता है फील्ड के अंदर तो वो एक्शन स्टैटिस्टिक्स के थ्रू होता है. तो आज हम स्टैटिस्टिक्स के कुछ एक्शंस देखते हैं, हाउ स्टैटिस्टिक्स हेल्प्स इन वेरियस फील्ड्स. और अभी हम आगे ये भी देखेंगे जब हम स्टैटिस्टिक्स की बात कर रहे हैं तो एक्चुअली स्टैटिस्टिक्स को डेवलप करने में कितना मैथमेटिक्स लगता है ये जानना भी हमें बहुत ज़रूरी है. तो बिफोर दैट वी कम टू देयर एप्लीकेशंस, लेट अस सी कि स्टैटिस्टिक्स में हम एग्जैक्टली पढ़ते क्या हैं. और स्टैटिस्टिक्स और प्रोबेबिलिटी को साथ साथ ही पढ़ा जा सकता है क्योंकि इनको अलग करके पढ़ा ही नहीं जा सकता, दे आर सो मच डिपेंडेंट ऑन ईच अदर. लेट अस सी व्हाट इज द सब्जेक्ट ऑफ स्टैटिस्टिक्स. लेट अस सी, स्टैटिस्टिक्स में हम डेटा कलेक्ट करना, उसको ऑर्गेनाइज करना, उसको रिप्रेजेंट करना, ये सब सीखते हैं. मान लीजिए हमारे पास कोई हम स्टैटिस्टिकल सर्वे करते हैं लाइक सेंसिस, तो उसमें डेटा कलेक्ट किया जाता है. अब सेंसिस बहुत बड़ा काम होता है. सेंसिस का मतलब पूरी कंट्री के अंदर जितने लोग हैं सबके बारे में इंफॉर्मेशन इकट्ठी करना. यू टेक ए सिटी लाइक दिल्ली विच हैज़ पॉपुलेशन ओवर 2 crores, तो उन 2 करोड़ लोगों के बारे में डेटा घर घर जाकर इकट्ठा करना, तो कितना ज़्यादा डेटा कलेक्ट हो जाएगा. अब अंदाज लगाते हैं कि क्या क्या कलेक्ट किया जाता है. जिस भी हम घर में जाते हैं उसमें कितने लोग रहते हैं, 5, 6, 7, 8, 3, 2 जितने भी हैं, उनकी एजेस किस किस ग्रुप में हैं, उनके जेंडर क्या हैं और वो क्या काम करते हैं, देयर प्रोफेशन, ऑल दीज थिंग्स वी नीड टू रिकॉर्ड. क्योंकि ये जो डेटा है, ये जो करेक्टरिस्टिक्स हैं, ये जो इंडिविजुअल्स के बारे में जानकारी है, ये सारी की सारी हमें कहीं ना कहीं प्लानिंग के अंदर ज़रूरत होती है. पर इतना सारा डेटा अगर कलेक्ट करके छोड़ दिया जाए तो इट विल बी जस्ट अ वेस्ट. तो डेटा को ऑर्गेनाइज भी करना पड़ता है, इसीलिए कलेक्शन के टाइम ही डेटा थोड़ा सा ऑर्गेनाइज कर लिया जाता है. इफ़ यू हैव सीन समबडी कमिंग फॉर सेंसिस टू योर हाउस, यू विल सी दैट दे ऑलरेडी हैव अ फॉर्म लाइक थिंग. उसमें डिफरेंट कॉलम्स हैं, वो डिफरेंट एंट्रीज उसमें पहले ही करते जाते हैं जिससे डेटा पहले ही थोड़ा सा ऑर्गेनाइज्ड फॉर्म में आ जाए. अगर मान लीजिए उन्होंने स्लिप्स बना लेते और घर के 6 मेंबर्स को दे दें कि अपने बारे में लिख दीजिए, तो बड़ा केओटिक हो जाएगा. तो पहले ही वो टेबुलेटेड फॉर्म में आ जाता है, उस टेबुलेटेड फॉर्म को कंप्यूटराइज किया जाता है और फिर उसको देखा जाता है कि इसको किस तरह से स्टडी किया जा सकता है. क्योंकि अल्टीमेटली डेटा कलेक्ट करने का मतलब अल्टीमेट पर्पस क्या होता है, कि डेटा को एनालाइज किया जा सके, मतलब हम जान सकें कि इस पर्टिकुलर स्टेट में या इस पर्टिकुलर कॉलोनी में कितने यंग लोग हैं, कितने ओल्ड लोग हैं, कितने मेल्स हैं, कितने फीमेल्स हैं, कितने 5 साल से छोटे बच्चे हैं. इन्हीं के ऊपर बेस्ड हमें बहुत सारी चीज़ें देखनी पड़ेगी, कहाँ कितने स्कूल्स चाहिए या कितने लोग हैं जो अगले 5 साल में एम्प्लॉयमेंट की ओर देखेंगे, तो कितनी हम एम्प्लॉयमेंट जनरेट करनी है. ये सब डेटा एनालिसिस का काम है. और साथ में हम डेटा के बेसिस पर कई तरह के इंटरप्रिटेशंस भी निकालते हैं. फॉर एग्जांपल, अगर हमें ये पता चले कि एक पर्टिकुलर सिटी के एक पर्टिकुलर पार्ट में एक पर्टिकुलर डिसीज़ बहुत तेज़ी से फैल रहा है या किसी पर्टिकुलर सीजन में हर बार फैलता है, तो हम उसको भी स्टडी करना चाहेंगे. तो हम डेटा को एनालाइज करते हैं और डेटा से कई तरह के इंटरप्रिटेशंस भी निकालते हैं कि जो मिथ है, जो इस पर्टिकुलर कॉलोनी के बारे में या एरिया के बारे में ये कहा जा रहा है कि इसमें ये डिसीज़ यहीं से जनरेट होता है, यहीं फैलता है, तो क्या वो ठीक है या नहीं. ये सब चीज़ें डेटा इंटरप्रिटेशन की आती हैं. जब हमारा उस डेटा कलेक्ट हो जाता है तो नॉर्मली हम उसको क्या करते हैं, उसको क्लास इंटरवल्स में बांटकर, जिसको हम ग्रुप डेटा को ग्रुप कर लेते हैं और फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन की तरह बांट देते हैं. जैसे हम छोटा सा एग्जांपल लें कि किसी एक पर्टिकुलर स्कूल के अंदर किस किस एज ग्रुप के बच्चे हैं और 5 से 7 तक कितने हैं, 7 से 9 तक कितने हैं. पूरे स्कूल का डेटा अगर हम देखना चाहें
तो हम 5 से 7, 7 से 9, 9 से 11 इस तरह की ग्रुप्स बनाकर उसमें सामने लिखकर कि 300 बच्चे इस पर्टिकुलर कैटेगरी या ग्रुप में फॉल करते हैं, 200 इसमें, और साथ में हम ये भी देख सकते हैं कितने मेल कितने फीमेल, तो दैट इज़ अ डिफरेंट थिंग. बट अगर हम एक ग्रुप डेटा यानी जिसमें कुछ क्लास इंटरवल्स बना लें और साथ में फ्रीक्वेंसीज लिख दें उनकी, यानी एक ग्रुप में कितने लोग हैं, तो हमें एक फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन मिल जाता है और फिर हम देखते हैं कि उस ग्रुप की सेंट्रल वैल्यूज़ क्या होती हैं. फॉर एग्जाम्पल, वी मे बी इंटरेस्टेड इन द एवरेज इनकम ऑफ सम पीपल इन ए पर्टिकुलर सिटी. तो अगर हम दिल्ली की एवरेज इनकम कितनी है यानी पर पर्सन इनकम, उसके लिए क्या करना होगा, हमें सब लोगों का डेटा चाहिए और उनकी सबकी टोटल मंथली इनकम चाहिए, उसका टोटल हम कर लेंगे और उसको टोटल नंबर ऑफ पीपल लिविंग इन दिस पर्टिकुलर सिटी उससे डिवाइड कर देंगे और हमें एवरेज इनकम मिल जाएगी. ये डेटा थोड़ा डाइसी होता है. स्टेटिस्टिक्स के बारे में एक बात बता दें, शायद मैंने पहले भी की हो, कि स्टेटिस्टिक्स इफ नॉट यूज्ड इंटेलिजेंटली कैन बी अ वेरी डेंजरस वेपन. फॉर एग्जाम्पल, ये मजाक के तौर पर किसी ने कहीं लिखा था कि एक बार ये कहीं बाढ़ आ गई और बहुत पानी भर गया, तो किसी स्टैटिस्टिशियन को कहा गया जो बहुत मेच्योर नहीं था, उसको कहा कि भैया यहाँ पर लोग पैदल इसको पार करते हैं इस पर्टिकुलर स्ट्रेच को, लेकिन यहाँ पानी भरा हुआ है, जरा इसका यहाँ कोई बोर्ड लगा दो. वो स्टैटिस्टिक्स में बड़ा बिलीव करता था. उसने क्या किया, कई जगह से उसकी डेप्थ नापी और एवरेज डेप्थ लिखकर लगा दिया. एवरेज डेप्थ ऑफ वाटर हेयर इज 4 फीट. अब उसने ये नहीं बताया कि मैक्सिमम इसमें डेप्थ कितनी है. तो अगर कोई 5 फुट के आदमी जा रहा था, 6 फुट का, उसने सोचा 4 फीट डेप्थ है तो मैं इसमें से चला जाऊं, और लेकिन वहाँ पानी तो बहुत गहरा था अंदर. तो जब आप पानी की डेप्थ का आइडिया यहाँ पर लिख रहे हैं और वहाँ पर, वहाँ से अगर लोगों ने वहाँ से पैदल क्रॉस करना है, तो आपको उसकी मैक्सिमम डेप्थ लिखनी चाहिए थी. आपने क्या लिख दिया, एवरेज डेप्थ. एवरेज डेप्थ तो 4 फीट है, लेकिन कहीं पर वो 10 फीट भी है जिसमें कोई पार ही नहीं कर सकेगा, 10 फुट का तो कोई होगा नहीं. तो हमें यहाँ पर उसकी जो मैक्सिमम डेप्थ है वो लिखनी चाहिए थी. तो वही मैंने कहा कि किसी इमेच्योर और इनकेपेबल भी कह सकते हैं, जो स्टैटिस्टिक्स के सारे फीचर्स को ठीक से नहीं समझता, उसके हाथ में ये एवरेजेस बहुत खतरनाक हो सकती हैं. एनीवेज, दैट वाज द लाइटर साइड ऑफ इट. हमें ये देखना होता है कोई भी हमारे पास डेटा अवेलेबल है, फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन है, रॉ डेटा है, उसका मीन कहाँ पर है, एवरेज. पर हर समय एवरेज ठीक नहीं होती, क्योंकि एक सिटी में मान लीजिए 5 लोग ऐसे हैं जिनकी 10 लाख रुपए पर मंथ इनकम है, और 20 लोग ऐसे हैं, सपोज एक पर्टिकुलर बहुत छोटा एरिया लेते हैं, और 20 लोग ऐसे हैं जिनकी 10,000 भी इनकम नहीं है, तो अगर आप इसकी एवरेज निकालेंगे तो बहुत ज़्यादा आ जाएगी. तो हर समय सेंट्रल टेंडेंसी ही इम्पॉर्टेंट नहीं होती, हमें जो सेंटर होता है यानी एवरेज होती है उससे कितना कितना डेविएशन है वो भी देखना पड़ता है. इसीलिए मेजर्स ऑफ डिस्पर्शन, जिसमें स्टैंडर्ड डेविएशन, वेरियंस, ये सब आते हैं, उनकी भी अपनी अपनी एक अपना एक महत्व है. बिकॉज नोइंग दैट एवरेज ऑफ एवरेज इनकम ऑफ डेली इज पर कैपिटा इनकम जिसको बोलते हैं, दिल्ली में जितने लोग हैं उनकी एवरेज इनकम 1 लाख रुपया है, अगर ये हम कहते हैं, तो हमें ये भी बताना पड़ेगा मिनिमम कितनी है, मैक्सिमम कितनी है, और 1 लाख से नीचे कितने हैं और 1 लाख से ऊपर कितने हैं. अगर सब कुछ मान लीजिए 50,000 और 2 लाख के बीच में, तो भी चल जाएगा शायद, लेकिन अगर कुछ ऐसे भी लोग हैं जो सिर्फ 200 रुपया कमाते हैं एक दिन का, यानी 6,000 रुपया मुश्किल से, या इतना भी नहीं, 1,000 रुपया महीने भर में कमाते हैं, तो उनके लिए डेटा कोई महत्व नहीं रखता. आई मीन दिस डेटा विल बी वेरी यूजलेस इफ़ यू डू नॉट हैव कि डिस्पर्शन कितना है, कि एवरेज तो 1 लाख है, लेकिन इसमें जो रेंज है डेटा की वो सिर्फ 500 रुपये से लेकर 5 करोड़ रुपये तक जाती है. तो दिस थिंग्स आर इम्पॉर्टेंट. तो स्टेटिस्टिक्स के जितना डेटा होता है उसको बहुत केयरफुली हैंडल करना होता है. बट नाउ फॉर द टाइम बींग वॉट वी आर डूइंग इज कि अल्टीमेट आखिरकार हम स्टेटिस्टिक्स में करते क्या हैं. हम डेटा कलेक्ट करते हैं, उसको ऑर्गेनाइज करते हैं, और उसमें डिफरेंट मेजर्स को पढ़ते हैं, जिनको मेजर्स ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी यानी उसकी एवरेज कहाँ है, और उस एवरेज से कितना कितना डाइवर्शन उस डेटा के अंदर जो हमने कलेक्ट किया वो एग्जिस्ट करता है. इसी तरह से और भी हैं, कई बारी हमें बाई वेरिएट डेटा की बात करनी पड़ती है, कि हम लोगों के
सपोज हम ये देखना चाहते हैं किसी पर्टिकुलर सिटी में ओबेसिटी कितनी है, मतलब नॉर्मल किसी पर्टिकुलर हाइट के लिए किसी का कितना वेट होना चाहिए, सब लोग उस एवरेज के आसपास हैं या कुछ बहुत ज़्यादा ओबीस हैं, बहुत ज़्यादा मोटे हैं, क्योंकि दैट एक्स्ट्रा फैट कैन बी वेरी आई मीन वेरी हार्मफुल फॉर पीपल. तो हम देखना चाहते हैं कि हाइट और वेट में एक्चुअली कोरिलेशन क्या होना चाहिए, और हमारे पर्टिकुलर एरिया जिसमें हम बात कर रहे हैं उस पर्टिकुलर एरिया में वो कोरिलेशन कैसा है, उसमें कोई कोरिलेशन है भी यही सही या नहीं, और वो कितना उसमें डाइवर्शन है, ये हम देखना चाहेंगे. और एक्चुअली एक बात इसमें और बताना चाहूँगा, बिकॉज आप कोरिलेशन की बात करें, सपोज हाइट और वेट का कोरिलेशन है वो कितना होना चाहिए, ये स्टडी जबकि मेडिकल साइंस का पार्ट है, बायोलॉजी के फील्ड में आती है जब हम ह्यूमंस की स्टडी करते हैं, तो लेकिन उसमें भी ये कैसे तय होगा कि किसकी किस हाइट का वेट कितना होना चाहिए, ये भी स्टेटिस्टिकल डेटा के थ्रू ही कलेक्ट किया जाता है. एंड देन वी सी एवरेजिंग आउट करते हैं कि नॉर्मली इस हाइट पर, क्योंकि हमें मालूम है जिसकी हाइट इतनी है उसमें कितनी बोन्स का मास है और कितना फैट है, उस सबसे वो कैलकुलेशंस कर लेते हैं. बट दैट इज़ ऑल्सो स्टैटिस्टिक्स प्लेज अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल इन दैट ऑल्सो. एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंट इज डिसीजन थ्योरी, स्टैटिस्टिकल डिसीजन लेने की बात है. जब हम किसी गिवन डेटा के बेसिस पर कोई डिसीजन लेना चाहते हैं, अब यहाँ पर प्रॉब्लम क्या आती है कि हम एक पूरी पॉपुलेशन जिसमें हो सकता है 100,000 लोगों, उसके बारे में कोई डिसीजन लेना चाहते हैं, बट वी कैन नॉट गो टू एवरी पर्सन एंड आस्क एवरीबडी अबाउट दैट. फॉर एग्जांपल आप ये कोई कंपनी है मान लीजिए, वो देखना चाहते हैं कि कितने लोग इंग्लिश का अखबार यहाँ पढ़ेंगे. पहली बात वो न्यूज़पेपर पढ़ते हैं या नहीं, सेकेंडली उनको इंग्लिश आती है या नहीं, फिर उनकी इंग्लिश की अखबार पढ़ने में इंटरेस्ट है कि नहीं. ये जो डेटा है वो एक न्यूज़पेपर एजेंसी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगा अगर उसने ये डिसीजन लेना है कि हम इस पर्टिकुलर एरिया में कितना न्यूज़पेपर इंग्लिश का सर्कुलेट करें, कितना बंगाली का सर्कुलेट करें, कितना हिंदी का सर्कुलेट करें, या डिफरेंट लैंग्वेजेस उर्दू वगैरह का सर्कुलेट करें. तो उसके लिए जो सर्वे है उसकी कॉस्ट बहुत हो जाएगी. मान लीजिए दिल्ली जैसे एरिया में जहाँ पर मैंने बताया कि करीब 2 करोड़ 2.25 करोड़ की उसमें आबादी है, तो व्हाट दे डू इज दे डू सम सैम्पलिंग. सैम्पलिंग में कुछ सैंपल लिए अलग अलग एरिया से जो उनको लगा कि यहाँ ऐसे एरियाज होंगे जहाँ पर एक मिक्सअप सैंपल उठाते हैं, कुछ बहुत पॉश कॉलोनी से, कोई मिडिल क्लास कॉलोनी से, कुछ और इफ देयर इज सम पॉपुलेशन विच इज़ वेरी पुअर वहाँ से भी, तो वहाँ से एक डेटा कलेक्ट करते हैं. उस डेटा, क्योंकि आप पूरा का पूरा पॉपुलेशन को स्टडी नहीं कर रहे हैं, आप एक सैंपल को ले रहे हैं, तो सैम्पलिंग थ्योरी पिक्चर में आ जाती है. जब आप एक सैंपल को लेकर उसके बेसिस पर पूरी पॉपुलेशन के लिए रिजल्ट निकालना चाहते हैं, तो दिस इज़ वेरी ट्रिकी. क्योंकि आप सपोज 20 मिलियन लोगों की बजाय आप सिर्फ 10,000 लोगों को स्टडी कर रहे हैं, 10,000 लोगों को, उन 10,000 लोगों के बेसिस पर जो रिजल्ट निकलेगा उसमें एरर भी हो सकती है. मान लीजिए उस 10,000 का सैम्पलिंग कुछ ठीक नहीं और उसमें ये पता चला कि यहाँ पर तो हिंदी इंग्लिश का अखबार कोई पढ़ेगा ही नहीं, तो आपने क्या किया, हिंदी का अखबार निकालना शुरू कर दिया, पर आपका सैम्पलिंग में एरर थी, आपने ठीक से सैम्पल कलेक्शन नहीं किया था, उसका एनालिसिस ठीक से नहीं किया था, उससे रिजल्ट ठीक नहीं डिराइव हुआ, तो उसका मतलब आपके वो सारा जो एफर्ट है, मनी है, वो सब वेस्ट हो जाएगा. तो सैंपल से पूरी पॉपुलेशन के लिए रिजल्ट निकालने के बीच में एक हाइपोथेसिस आता है कि आप एक हाइपोथेसिस सेट करते हैं कि हमारा मानना है कि इस पर्टिकुलर सिटी में इंग्लिश का अखबार पढ़ने वालों की संख्या हिंदी का अखबार पढ़ने वालों से बहुत ज़्यादा है. तो ये आपने एक हाइपोथेसिस बना लिया. अब हाइपोथेसिस टेस्टिंग की टेक्निक्स हैं जो हम पढ़ते हैं स्टैटिस्टिकल डिसीजन लेते हुए, हम हाइपोथेसिस टेस्टिंग करते हैं, और उसमें जब कोई एरर आती है तो हम ये भी देखते हैं कि ये एरर सिर्फ सैम्पलिंग की वजह से हो गई है या एक्चुअल एरर है, और हम उसके बहुत एलैबोरेट प्रोसीजर्स हैं
जिससे पर्पस क्या है कि हमारी सैम्पलिंग के बेस पर जो हम डिसीजन निकालें वो करेक्ट हो जाए। अगर हम कहें कि हमारा हाइपोथेसिस ठीक है तो इसका मतलब इंग्लिश का अखबार उस पर्टिकुलर सिटी में पढ़ने वाले लोग ज़्यादा हैं हिंदी का न्यूज़पेपर पढ़ने की बजाय, और अगर हम कहते हैं कि हाइपोथेसिस हमारा फॉल्स है तो इसका मतलब हमारी जो स्टेटमेंट थी जो हमने गिवन लिया था वो गलत है। दैट मीन्स उस पर्टिकुलर स्टेट के अंदर पीपल विल प्रेफर हिंदी न्यूज़पेपर टू इंग्लिश न्यूज़पेपर। तो इस प्रकार के डिसीजन गवर्नमेंट्स को भी काम आते हैं, कंपनीज को भी काम आते हैं। इसीलिए आपने देखा होगा कि टाइम टू टाइम कई तरह के सर्वेस करने के लिए कंपनी के लोग आए रहते हैं, और गवर्नमेंट्स भी अपनी अपनी ज़रूरत के हिसाब से जब उनको कोई पॉलिसी डिसीजन लेने होते हैं उसके लिए सर्वेस करवाए जाते हैं, और सर्वे में स्टैटिस्टिक्स ही काम आती है। ऑफ कोर्स स्टैटिस्टिक्स एंड प्रोबेबिलिटी दे आर वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट्स ऑफ एनी सर्वे। और ये सर्वे सिर्फ इसी तरह का नहीं होता, किसी डिसीज़ का बहुत ज़्यादा बार बार रिपीटेडली एक ही एरिया में होता है उसको स्टडी करने के लिए, यानी बायोलॉजिकल साइंसेज और इसी तरह की दूसरी चीज़ें। मान लीजिए आप फ्लैट्स ही बनाने हैं किसी पर्टिकुलर कंपनी ने, और वो अपने उसको हाईली प्राइज करना चाहती है, तो बहुत महंगे अगर कहीं फ्लैट बनाने हैं तो ये देखना पड़ेगा वहाँ के लोगों की इनकम कितनी है। इसी तरह से जहाँ पर हॉस्पिटल्स खोलने हैं तो आपको देखना पड़ेगा सरकार को कि कहाँ पर किस तरह के हॉस्पिटल्स की ज़रूरत है और कितनी पॉपुलेशन है उसके लिए कितनी उसकी ज़रूरत होगी, एंड सो ऑन। और इस सब में पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन जो स्टैटिस्टिक्स में है वो उनका बहुत बड़ा इंपॉर्टेंस है, क्योंकि पिक्चर आपको एकदम दिखा देती है कि क्या हो रहा है। फॉर एग्जांपल अगर आपको ब्रायन लारा और सचिन ये कभी एक साथ खेला करते थे, ब्रायन लारा वेस्ट इंडीज से और सचिन इंडिया से, तो उनके रिकॉर्ड्स को कंपेयर करना है अगर, तो आपने उस डेटा को टेबल्स में लिख दिया तो उसको स्टडी करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। लेकिन अगर आपने 25 टेस्ट मैच में बार चार्ट्स बना दें, बार चार्ट में क्या होता है कि मान लीजिए 1980 में, 1981 में, 82 में, 83 में पूरे साल के अंदर ब्रायन लारा ने जितना जितना स्कोर बनाया या एवरेज उसकी जो हो रही उसको आप एक रेड कलर के बार से रिप्रेजेंट कर दें, और जितना सचिन ने बनाया उसको ग्रीन कलर के बार से रिप्रेजेंट कर दें, तो आप एकदम देख लेंगे कि पिछले 10 साल में हर साल किसकी एवरेज कितनी ज़्यादा रही है। तो एक नज़र में दिखा देता है। फॉर एग्ज़ाम्पल यहाँ पर यह एक हमने स्कैटर डायग्राम बनाया, अभी मैंने बाईवेरिएट डिस्ट्रीब्यूशंस की बात की थी। फॉर एग्ज़ाम्पल किसी के हाइट और वेट में क्या डिफरेंस होना चाहिए, एज और इंटेलिजेंस में क्या कोई रिलेशनशिप है, हाइट और इंटेलिजेंस में कोई रिलेशनशिप है, ऐसी चीज़ों को हम अगर पढ़ना चाहते हैं, स्टडी करना चाहते हैं, तो हम क्या करेंगे, एक सैम्पल के लिए मान लीजिए पूरी क्लास के लिए जिसमें 50 स्टूडेंट्स हैं उनके हम एवरेज मार्क्स, और किसी ने कहा नहीं हाइट पे डिपेंड करता है कितने मार्क्स आएंगे, इट इज़ रिडिकुलस बट स्टिल, तो आप क्या करेंगे सबकी हाइट्स निकाल लेंगे, इट इज सिंपल टू मेजर, और सबके फाइनल लास्ट ईयर के फाइनल ईयर में मार्क्स ले लीजिए और उसको प्लॉट कर दीजिए। तो अगर वो ऐसा डायग्राम आएगा जैसा स्क्रीन पे दिख रहा है तो इसका मतलब ये इसको स्केटर डायग्राम बोलते हैं। उसमें हम क्या करते हैं हर स्टूडेंट की हमने हाइट और उसके मार्क्स रिप्रेजेंट कर दिए, एक एक्सिस पे हाइट ले ली और एक में मार्क्स, तो ये जो डायग्राम दिख रहा है तो उसमें कोई रिलेशनशिप दिख नहीं रहा, तो वील से दैट दे आर नॉट कोरिलेटेड। आप इसी तरह से कौन कितने घंटे पढ़ता है और उसके मार्क्स कितने आते हैं उसको कंपेयर कर सकते हैं रेलिवेंट चीज़ों को भी। इंटेलिजेंस कोशेंट का भी आजकल मेजर निकलता है, तो इंटेलिजेंट क्वेश्चन एक्चुअली वो इंटेलिजेंट क्वेश्चन कितना और उसके मार्क्स कितने हैं उनका भी रिलेशनशिप देख सकते हैं, हाइट वेट का देख सकते हैं, और उस फादर की इनकम और मार्क्स में भी, आई मीन समबडी वांट टू स्टडी दिस। तो ये स्कैटर डायग्राम आपको दिखाता है, फॉर एग्जाम्पल ये पर्टिकुलर पिक्चर है, ये भी एक स्कैटर डायग्राम है, पर यहाँ पर जो डेटा दिख रहा है आपको जो रेड डॉट से निकाला हुआ है, अगर हम स्ट्रेट लाइन एक बना रहे हैं तो हमें दिख रहा है कि सारा डेटा उस स्ट्रेट लाइन के आसपास ही है। ये बहुत इम्पॉर्टेंट है कि हमारे पास डेटा तो सिर्फ 50 लोगों का लिया हमने, एक मान लीजिए एक स्कूल में एक क्लास का, क्या हम उससे पूरे स्कूल के बारे में रिजल्ट्स निकाल सकते हैं?
ये मान लीजिए हाइट और वेट का डेटा है, इसका मतलब जो हमें एक स्ट्रेट लाइन इसमें से पास कर रही है, इसको हम जनरली लाइन ऑफ बेस्ट फिट बोलते हैं। इसका मतलब है क्या कि अगर इस लाइन से जितना जितना डेविएशन डिफरेंट पॉइंट्स का है, उन डिस्टेंसेस के स्क्वायर करेंगे हम, और कुछ ऊपर होंगे कुछ नीचे होंगे। मान लीजिए एक रेड डॉट लें और हम नीचे से एक्स एक्सिस तक एक एक स्ट्रेट लाइन यानी एक्सिस के परपेंडिकुलर एक लाइन ड्रॉ करें, वो कहीं ना कहीं इस एक्सिस को काटेगी। जो पॉइंट्स नीचे हैं उन पॉइंट के लिए हमें लाइन को ऊपर लेके जाना पड़ेगा, तब वो एक्सिस को काटेगी। तो ऐसा करने से हर पॉइंट से हमें इस स्ट्रेट लाइन का, जिसको हमने लाइन ऑफ बेस्ट फिट बोला है, उसका डिस्टेंस निकल जाएगा। अब उन सारे डिस्टेंसेस का स्क्वायर करके, कोई पॉजिटिव कोई ऊपर होगा कोई नीचे, तो एज सच कोई पॉजिटिव आएंगे नेगेटिव, लेकिन हम डिस्टेंस की बात कर रहे हैं तो हम नेगेटिव नहीं लेना चाहते, तो हम सबका स्क्वायर करके सम करेंगे। और हमारे पास मैक्सिमाइजेशन टेक्निक्स हैं जिससे हम उसको स्क्वायर करके देखेंगे मिनिमम आ रहा है नहीं आ रहा। तो हम ऐसी लाइन फिट करना चाहते हैं जिनसे डेविएशन मिनिमम हो। तो ये इस पर्टिकुलर डेटा के लिए लाइन ऑफ बेस्ट फिट है। दैट मीन्स दैट बेस्ट रिप्रेजेंट्स डेटा। अगर ये हमें लाइन मिल गई, सपोज वाई इज इक्वल टू 2x + 3, मैं बोल देता हूँ, यहाँ तो 50 एंट्रीज थी, उनके लिए हाइट के करस्पॉन्डिंग वेट हमें पहले ही पता है, पर अब हम स्कूल क्लास के 50 बच्चों की बजाय हम पूरे स्कूल के 2000 बच्चों के बारे में रिजल्ट निकालना चाहते हैं, तो क्या यही लाइन इसको रिप्रेजेंट करेगी? अगर वाई इज इक्वल टू 2x + 3 है, तो इसका मतलब अगर हम एक्स की 6 लिखेंगे तो एक एंट्री आएगी, 20 लिखेंगे तो एक एंट्री आएगी। तो हम हर इंचेस में, मान लीजिए हाइट है, तो हर स्टूडेंट के लिए हम उसकी हाइट पुट करके क्या अप्रॉक्सीमेट उसकी मतलब हाइट पुट करके अप्रॉक्सीमेट वेट निकाल सकते हैं। तो अगर ये लाइन ऑफ बेस्ट फिट है पूरे स्कूल के लिए भी, तो दिस लाइन विल गिव अस वेरी गुड आइडिया ऑफ द हाइट। इफ यू, दैट मीन्स इफ यू नो द हाइट ऑफ ए स्टूडेंट इन द स्कूल, यू विल अप्रॉक्सीमेटली कम टू नो द वेट। But actually that may not be case. There may be deviations also. But this process is very important. Normally, जो भी हमारे पास observations होती हैं, उनसे हम जो data इकट्ठा करते हैं, वो discrete data होता है। मतलब 10, 20, 50, 100, 1,00,000, 2,00,000 लोगों के बारे में data मालूम होता है। क्या उससे हम आगे estimate कर सकते हैं, कुछ future के results निकाल सकते हैं? For example, share market में किसी एक particular company का share हर बारी, मान लीजिए नवंबर में उसका रेट बहुत ऊपर जाता है और फरवरी में बहुत नीचे आता है, तो ये स्टडी देखने के लिए कि 1998 में भी हुआ, 99 में भी हुआ, 20 में भी हुआ, क्या उसके बेसिस पर आप एस्टिमेट कर सकते हैं? अगर नवंबर में ऊपर जाता है फरवरी में नीचे आता है, तो कोई उसको फरवरी में खरीद कर हर नवंबर में भेजना शुरू है, क्या वो हमेशा प्रॉफिट में जाएगा? या अगर किसी पर्टिकुलर, फॉर एग्जांपल, ज़रूरी नहीं डेटा इस तरह का लीनियर हो, इसको लीनियर रिग्रेशन बोलते हैं, देर में भी ए क्वाड्रेटिक रिग्रेशन ऑल्सो। आपने सपोज, अब यहां पर हमें कुछ करना नहीं पड़ रहा, आपको डेटा से दिख रहे डेटा कैसे जा रहा है। यहां पर अगर हमने एक्स की वैल्यूज को, यानी इंडिपेंडेंट वेरिएबल, जिसको भी आप इंडिपेंडेंट बोले, एक वेरिएबल को हमने हॉरिजॉन्टल एक्सिस पे प्लॉट किया है, दूसरे को वर्टिकल एक्सिस पे प्लॉट किया, तो डेटा इस तरह से जा रहा है। इसका क्या मतलब है कि जो डेटा हमने कलेक्ट किया है वो सारा का सारा लगभग एक पैराबोलिक पाथ पर है। तो जिन पॉइंट्स के लिए हमें डेटा ऑलरेडी मालूम है, एक्स की वैल्यू भी, वाई की वैल्यू भी, एक करेक्टरिस्टिक की वैल्यू भी और दूसरी करेक्टरिस्टिक की वैल्यू भी, तो क्या हमें एक करेक्टरिस्टिक की वैल्यू अगर किसी और पॉइंट के लिए जो उसी पॉपुलेशन का है एक वैल्यू गिवन हो, तो क्या हम दूसरे की निकाल सकते हैं? ये इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम है स्टैटिस्टिक के सामने, जिसको हम एस्टीमेशन बोलते हैं। कि इन पॉइंट्स के लिए तो हमें डेटा मालूम ही है, हम एस्टिमेट कर सकते हैं किसी उस पॉइंट के लिए जो उसी पॉपुलेशन से तो बिलोंग करता है पर इस सैंपल में बिलोंग नहीं करता। तो इसके लिए हमें ये सिर्फ पिक्चर से नहीं, पिक्चर से सिर्फ दिख रहा है, हमें प्रूव भी करना पड़ेगा कि क्या ये एक्चुअली ऐसा होता है या नहीं। उसके लिए हमें सैम्पलिंग और दूसरी टेक्निक्स यूज़ करनी पड़ेंगी, जिनका बहुत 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 एप्लीकेशन है मेडिकल साइंसेज में और सभी फिजिकल साइंसेज में भी। ओके, लेकिन कोई भी डिस्कशन, एज यू कैन सी ऑन द स्लाइड, स्टैटिस्टिक्स के बारे में कंप्लीट हो ही नहीं सकती जब तक हम प्रोबेबिलिटी की बात ना करें। और प्रोबेबिलिटी क्या है? काफ़ी स्टूडेंट्स जो इस समय इस लेक्चर को देख रहे हैं, सुन रहे हैं, उन्होंने प्रोबेबिलिटी पढ़ी होगी। प्रोबेबिलिटी बेसिकली मैथमेटिक्स ऑफ चांस है।
या आप सड़क पर जा रहे हैं, फर्स्ट फ्लोर पर सेकंड फ्लोर पर कोई काम कर रहा है, मान लीजिए कोई किसी प्लांट को पानी दे रहा है गमले को, और गलती से उससे गमला गिर जाता है तो वो आपके ऊपर गिरेगा या आपके पास गिरा, या आप एकदम निकल गए तभी उसी स्पॉट पर गिरा, आप जस्ट अ फ्रैक्शन ऑफ सेकेंड है आप बच गए। तो ये मैथ, यहाँ पर चांस, चांस की बात आती है। तो हमारे, जैसा कि मैंने पीछे कहा था कि मैथमेटिक्स हमारे आसपास होने वाले फिनोमिनन को एक लैंग्वेज देता है, उनको डिफाइन करता है, उनको रिकॉग्नाइज करता है, उनको एक कंसेप्ट के रूप में सामने प्रस्तुत करता है, जिससे हम उसको डेवलप करके उसकी, उसको थ्योरेटिकली स्टडी करके फिर आगे अप्लाई कर सकते हैं, उसके एडवांस रिजल्ट निकाल सकते हैं। जैसे यहाँ पर लिखा है कि प्रोबेबिलिटी ऑफ बीइंग स्ट्रक बाय लाइटनिंग, अब जब बादल गरजते हैं, बिजली होती है, और कभी कभी बिजली गिरना जिसको लाइटनिंग, अब एक ही जगह पर बहुत लोग हैं, किसी एक पर्टिकुलर पर्सन के ऊपर वो लाइटनिंग गिर जाए, इसकी प्रोबेबिलिटी क्या है, फॉर एग्जांपल व्हाट आर द चांसेस, प्रोबेबिलिटी ऑफ विनिंग ए लॉटरी, यू नो लॉटरी एक ऐसा गेम है जिसमें लोग 10 रुपये, 20 रुपये, 25 रुपये, 100 रुपये की एक लॉटरी खरीदते हैं और बदले में 2 करोड़, 5 करोड़, 7 करोड़ इस तरह के इनाम एक्सपेक्ट करते हैं। आसानी से पैसा आना बुरी बात नहीं है, पर अगर किसी को ये लत लग जाती है, लास्ट फ्यू ईयर्स अगो लॉटरी एक इस तरह की चीज़ बन गई थी कि लोग इतनी लॉटरी खरीदने लगे थे, कुछ लोग आए मीन, जिसके उनके सारी इनकम उसमें जाने लग गई थी एंड दे डिड नॉट गेट एनीथिंग, तो ये एक तरह से नशा हो गया था। तो लॉटरी के जीतने की प्रोबेबिलिटी के ये भी देखना चाहिए ना, एक लॉटरी पर जो रीजनेबल इनाम है, मान लीजिए उसमें 5 लाख का इनाम है, लेकिन उस लॉटरी की टिकट्स कितनी बेची जा रही है, 10 रुपये की एक टिकट रखी गई और उसके 10 लाख मान लीजिए टिकट्स बिक गई, तो टोटल जो लॉटरी चला रहा है उसके पास 1 करोड़ रुपया आया और उसने वो 1 लाख रुपए का, मान लीजिए ये 10 लाख रुपए का इनाम एक आदमी को देना है, हो सकता है दूसरे को 5 लाख, तीसरे को 2 लाख, ऐसे हिसाब से वो 17 लाख डिस्ट्रीब्यूट। लेकिन अगर खरीदने वाले 1 लाख लोग हैं तो उनमें से 3 को प्राइज मिला ना, तो आपकी लॉटरी निकलने की प्रॉबिलिटी 3/1 लाख हो गई, 0.00003, वेरी लो। तो अब कब तक इसको खरीदते चले जाएंगे, और अगर आपने इस लॉटरी को खरीदने के लिए आपके पास रिसोर्सेज भी नहीं है यहाँ से उधार लेकर, या किसी तरह उस पर आपने 5 लाख रुपए खर्च कर दिए विच यू आर नेवर गोइंग टू रिकवर, इट विल बी ग्रेट लॉस टू यू एंड योर फैमिली। सो स्टडी ऑफ द मैथमेटिक्स ऑफ चांस बिकम्स वेरी इंपॉर्टेंट। वो जो लॉटरी बेच रहा है वो तो इसी पर काम कर रहा है ना, कि उसने प्राइसिंग कर ली है, मैं कितनी प्राइस करूँगा, मेरी एक्सपेक्टेड सेल कितनी है, इनकम सिर्फ उसी को हो रही है, एंड सम वेरी फ्यू वेरी लक्की पीपल मे गेट ए चांस टू विन ह्यूज अमाउंट्स। एनीवेज, तो ये जो सामने पिक्चर आपको दिख रही है, इसमें दिख रहा है, आई मीन पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन है यहाँ पर भी, कि कुछ चीज़ें ऐसी होंगी जो बिल्कुल इम्पॉसिबल होंगी, उसको हम कहते हैं ज़ीरो प्रोबेबिलिटी, और कुछ बिल्कुल सर्टेन होंगी, वो जो बिल्कुल सर्टेन है उनकी हम कहते हैं प्रोबेबिलिटी 1 है, और बाकी उसके बीच में समवेयर इन बिटवीन 0 to 1। सो देर मे बी वेरी अनसर्टेन इवेंट्स, देर विल बी आई मीन देर सम इवेंट्स में वेरी सर्टेन एंड सम इवेंट्स में भी इम्पॉसिबल, अदर्स आर इन बिटवीन, मोस्ट ऑफ द थिंग्स आर बिटवीन 0 and 1, दैट मीन्स द प्रोबेबिलिटी ऑफ देयर अकरेंस विल बी बिटवीन 0 and 1। जो बिल्कुल इम्पॉसिबल हैं और बिल्कुल सर्टेन है वो हमारा इंटरेस्ट नहीं है, हमारा इंटरेस्ट किस में है, उन इवेंट्स में जिसमें प्रोबेबिलिटी उनकी 0 से 1 में, यानी उनके चांसेस उनके बीच में हैं, उन्हीं की स्टडी असल में हम करना चाहते हैं। बट इफ वी नो दैट एन इवेंट हैज प्रोबेबिलिटी 1, इट विल डेफिनेटली गोइंग टू हैपन। हाँ, फॉर एग्जांपल ये अब प्रोबेबिलिटी सिर्फ नंबर्स का गेम नहीं है, सपोज जहाँ एरिया है,
आप इसमें देख रहे हैं कि कुछ सर्कल्स बने हुए हैं और बाहर एक ब्लैक बाउंड्री है, ये आपका मान लीजिए बोर्ड है और आपको दूर से निशाना लगाना है और हिट द टारगेट। तो इसमें आप जहाँ पर हिट करेंगे उसके हिसाब से, अच्छा इस पर भी लोग टिकट रखते हैं कि आपको 25 रुपये देने पड़ेंगे और आप इस पर निशाना लगाएंगे, और बिल्कुल बीच में लगा दिया तो आपको 500 मिल जाएंगे। और अगर आपने बीच वाले वाइट पर लगाया तो इतने पैसे, बीच वाला जो सेकंड सर्कल है रेड है तो इतने पैसे, दिस थिंग्स कैन बी देयर। अब इसकी आप प्रोबेबिलिटी कैसे निकालेंगे, आप कैलकुलेट कर सकते हैं। हम ये मानकर चलें कि जो भी यहाँ से हिट करेगा वो कम से कम स्क्वायर पर तो मार ही लेगा जो बोर्ड है, अगर कोई बोर्ड पे भी नहीं मार सकता फिर तो बात उसको ये खेल खेलना ही नहीं चाहिए। अब मान लीजिए बीच वाला जो सर्कल है, मान लीजिए 10 बाय 10 इंचिस का बोर्ड है, ओके, तो 10 बाय 10 इंच का 100 स्क्वायर इंचिस इसका एरिया है और बीच में जो सर्कल है उसका रेडियस 1 सेंटीमीटर है। तो रेडियस का हमें सेंटर निकालना, सर्कल का एरिया निकालना आता है, अगर हमें उसकी रेडियस मालूम हो तो पाई आर स्क्वायर, तो उसका पाई यानी 2.3 समथिंग, 22/7 हो, 3 समथिंग इसका एरिया है। तो टोटल एरिया अगर हमारे पास 100 स्क्वायर सेंटीमीटर है या 100 स्क्वायर इंचज है, उसके अंदर 2-3 समथिंग बीच वाला है, तो कितनी प्रॉबिलिटी है कि उसमें जाकर लगेगा। ऑफकोर्स इसमें हमारी स्किल भी काम आती है, इसको फेंकते हुए आप देखेंगे कि जो बहुत एक्सपर्ट होते हैं वो लगभग वहाँ मार लेते हैं, वो ये भी देखते हैं हवा की, विंड का डायरेक्शन क्या है और कितनी तेज़ चल रही है, उसके हिसाब से इसको हिट कर सकते हैं। इसी तरह से हम इसके मान लो आउटर जो रेड सर्कल है उसको उस पर लगाना है, तो हम जो बड़ा वाइट सर्कल है उसका पूरा एरिया निकाल लें और उसमें से उसको सब्ट्रैक्ट कर दें टोटल आउटर सर्कल में से, तो हमें वो लास्ट वाला जो है बिल्कुल आउटर मोस्ट रेड रीजन है वो भी मिल जाएगा, हम उसकी प्रोबेबिलिटी भी कैलकुलेट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल दिस, इसके अंदर मैं देख सकता हूँ कि इसमें 25 स्क्वायर्स हैं और बीच में येलो स्क्वायर्स 3+3+3 9 हैं और 8 और 8 ग्रीन है और 8 रेड हैं। अगर हम इसको हिट करें तो हम देख सकते हैं कि किसी येलो पार्ट, येलो स्क्वायर में, स्क्वायर को हिट करने की प्रोबेबिलिटी 9/25 हो जाएगी, रेड पोर्शन को हिट करने की प्रोबेबिलिटी उसी तरह से 8/25 और ग्रीन को हिट करने की प्रोबेबिलिटी 8/25। इसी तरह से हम प्रोबेबिलिटीज़ निकाल सकते हैं। ये कुछ आइडियाज़ हैं, प्रोबेबिलिटी जो लोगों ने पढ़ा है वो इसको अच्छे से जानते ही होंगे। अब हम इस पर्टिकुलर फील्ड में स्टैटिस्टिक्स और स्टैटिस्टिक्स से रिलेटेड प्रोबेबिलिटी, इनके ऊपर बेस्ड क्या एप्लीकेशंस हैं, जब हम एप्लीकेशंस देखेंगे तो उसमें डेफिनेटली वेरियस करियर ऑप्शंस विल आल्सो कम अप। आई एम सॉरी वी विल नॉट बी एबल टू शो दिस लिंक, दिस इज अ बुक बाय डेनिस डी कॉक्स, ही हैज टॉक्ड अबाउट थ्योरी ऑफ स्टैटिस्टिक्स एंड इट्स एप्लीकेशंस। You just Google the name of this book and just try to go through the pages. It will be available on the net, maybe a PDF copy. You just go through it and you will just have a glimpse of what statistics is all about and what its applications are. This particular slide I have kept for the purpose to show that ki jo statistics hame sirf kuch data ka collection, डेटा का कलेक्शन, उसका ऑर्गेनाइजेशन, उसका मीन, मोड, मीडियन, इस तरह की चीज़ें निकालना या फिर स्टैंडर्ड डेविएशन वेरिएंस निकालना उनके बारे में है, और बाद में हम डेटा इंटरप्रिटेशन की बात करें, इनके पीछे कौन सा मैथमेटिक्स लगा है, दैट इज़ इम्पॉर्टेंट। आप देखेंगे इसमें प्योर मैथमेटिक्स, जिसमें सिग्मा अलजेब्राज, मेजर थ्योरी, जो कम से कम अच्छी से अच्छी यूनिवर्सिटी में ग्रेजुएशन लेवल तक नहीं करवाए जाते, उनको भी नहीं पढ़ाए जाते जो मैथमेटिक्स ऑनर्स कर रहे हैं, जो स्पेशलाइज्ड मैथमेटिक्स में कर रहे हैं, जो शायद 15-16-18 पेपर पढ़ेंगे मैथमेटिक्स के ग्रेजुएशन के अंदर। तो ये जो सब्जेक्ट इसके अंदर मैथमेटिक्स जिस लेवल का लग रहा है वो पोस्ट ग्रेजुएशन लेवल पर पढ़ा जाता है और कहीं पर रिसर्च लेवल का भी होता है। तो स्टैटिस्टिक्स के पीछे की जो थ्योरेटिकल डेवलपमेंट्स हैं, किस तरह के सैम्पलिंग टेस्ट होने चाहिए, कब वो आपको एक्यूरेट रिजल्ट देंगे, ये सब चीज़ें आपको पता चलेंगी अगर आप इस थ्योरी ऑफ स्टैटिस्टिक्स के पीछे लगने वाला मैथमेटिक्स देखेंगे। तो जस्ट हैव ए लुक एट दिस बुक।
इसी तरह से ये मैंने एक एग्जांपल लिया है, दिस इज ए रिसर्च पेपर बाय सम पीपल, सबरीना एंड सो ऑन, ये मेंशन है यहाँ पर, ये फ्रंटियर्स इन फिजियोलॉजी एक पेपर है, इसमें आप देखेंगे इस पर्टिकुलर रिसर्च पेपर को अगर आप सर्च करेंगे, बड़े इजीली अवेलेबल है ये नेट पे, आपको इसकी पीडीएफ कॉपी मिलेगी। मैं ये नहीं कह रहा हूँ बिल्कुल भी कि आपको इसको पढ़ना और समझना है, आपको सिर्फ देखना है कि किस तरह से उन्होंने स्टैटिस्टिक्स की हेल्प ली है, और वहाँ पर कई पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन है स्टैटिस्टिक्स के, पर ये स्टडी क्या कर रहे हैं, दिस इज इम्पॉर्टेंट। द टॉपिक ऑफ द टाइटल ऑफ द पेपर इज डिमिनिशिंग हार्ट बीट नॉन स्टेशनैरिटीज इन कंजेस्टिव हार्ट फेलियर। तो हार्ट फेलियर के ऊपर, हार्ट फेलियर के बारे में एक स्टडी है जिसमें वो स्टैटिस्टिक्स को यूज कर रहे हैं, और स्टैटिस्टिक्स का तो मेडिसिन में इसलिए बहुत इम्पॉर्टेंट रोल है कि जब भी कोई मेडिसिन नई निकलती है, बिल्कुल ट्रांसफॉर्मेटरी, पहले मान लीजिए एंटीबायोटिक को एक पर्टिकुलर आती थी, किसी ने एक नई एंटीबायोटिक निकाली तो उसको पहले उनको रिसर्च करना पड़ता है, वो कुछ लोगों को या कुछ रैट्स या किसी जिस पर भी वो एक्सपेरिमेंट करना चाहें उन पर वो एक्सपेरिमेंट किया जाता है, तो देखा जाता है कि उनका क्या इम्पैक्ट, उस दवाई का क्या असर हो रहा है उन पर। तो किसी भी मेडिसिन को स्टडी करने से पहले उसको जब वो तैयार हो जाती है तो उसको उसकी रिसर्च करने में फिर स्टैटिस्टिक्स काम आती है। मान लीजिए आपने किसी भी तरह के जो प्राणी हैं, जीव हैं, उनको कोई वो दिया और 100 में से 10 जो एक पर्टिकुलर डिसीज से सफ़र कर रहे थे वो बच सके या 90 बच सके, दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, या वो फैटल हुई कुछ लोगों के लिए। तो ह्यूमन बींग्स पे एक्सपेरिमेंट, आई डोंट से इट इज़ गुड और बैड, बट ह्यूमन बींग्स से करने से पहले वो ज़रूर कुछ जो जिन पर सैंपल्स ट्राई करते हैं वो करते हैं, उनका नुकसान होता होगा, आई डोंट नो, बट पर एक्सपेरिमेंटल मेडिसिन में जब आप कोई भी मेडिसिन नई तैयार करते हैं मेडिकल में, पहले एक्सपेरिमेंटेशन करने के लिए स्टैटिस्टिक्स ही मदद करती है, और आपको ये रिजल्ट निकालने में फिर यहाँ पर सैम्पलिंग थ्योरी होती है, आती है पिक्चर में, कि हम अगर ये मान रहे हैं कि ये पर्टिकुलर टाइप की एंटीबायोटिक किसी पर्टिकुलर टाइप के डिसीज़ को करेक्ट कर देगी और उसके कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं होंगे, इस हाइपोथेसिस को टेस्ट करने के लिए उसका सैंपल लिया जाएगा और सैंपल में जो रिजल्ट्स आएंगे उसके बेसिस पर उसको एनालाइज किया जाएगा, तभी वो आगे उसका कमर्शियल प्रोडक्शन होगा और नॉर्मल पेशेंट्स को दी जाएगी। तो दिस इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल ऑफ स्टैटिस्टिक्स। एंड नाउ आई कम टू, आई वुड लाइक टू डिस्कस दिस इन डिटेल्स, एक्चुरियल साइंस। व्हाट एक्चुरियल साइंस इज, let us try to see. The slide says every economy needs to predict, assess and control risk. और यही subject matter है actuarial science का. पर यहां पर risk सिर्फ financial risk की बात चल रही है. तो किसी भी economy में ये कह रहे हैं रिस्क को प्रिडिक्ट करने की, क्या रिस्क हो सकता है, उसका अमाउंट कितना हो सकता है, यानी उसको असेस करना और उसको कंट्रोल करने की जरूरत होती है, और इसी रिस्क की स्टडी को एक्चुरियल साइंस कहते हैं। और एक्चुरियल साइंस में इंपॉर्टेंट क्या है, जो एक्चुरियल साइंस को प्रैक्टिस करता है, यानी एक्चुरी, एंड एक्चुरी इज ए पर्सन who practices actuarial science. So it says actuarial science is the field of knowledge that deals with management of risk in insurance industry and other fields like finance. So jahan jahan par financial risk involved hai, wahan wahan us risk ko estimate karna aur ho sake to usko control karna, in sab ki study actually it is done. It says an actuary must have a good understanding of finance, economics and mathematics, and he or she uses his her mathematical and statistical skills to develop finance models that help the companies, organizations in taking financial decisions. Isme jo sabse important role actuaries ka aata hai wo hai insurance industry.
इंश्योरेंस इंडस्ट्री को मुझे लगता है सब लोगों को समझ लेना चाहिए, क्योंकि इस इंश्योरेंस इंडस्ट्री के बारे में नेगेटिव चीज़ें भी बहुत हैं, जबकि इसका पर्पस बहुत होली है। इंश्योरेंस का पर्पस है कि एक फैमिली है, आज वो जिस स्टेट में है, अगर उसका अर्निंग मेंबर ना रहे तो वो कल भी उसी स्टेट में रहे। व्हाट इट मींस, मान लीजिए किसी फैमिली की इनकम 50,000 रुपये महीना है, अनफॉर्चुनेटली अर्निंग मेंबर को कुछ हो जाता है तो उस फैमिली की जितनी ज़रूरतें बन चुकी हैं उस आने वाली इनकम की हेल्प से वो ख़त्म हो जाएगी, तो 50,000 नहीं तो कुछ 30-40 लगभग उसी फॉर्म में उसको रख सकते हैं क्या? अब इसका क्या तरीका होता है कि नॉर्मली फिर अर्निंग मेंबर अपने लिए एक इंश्योरेंस पॉलिसी लेता है जिसका वो हर महीने या ईयरली बेसिस पर एक प्रीमियम पे करता है, और उस प्रीमियम पे करने के बदले में इंश्योरेंस कंपनी उसको क्या गारंटी करती है कि अगर तुम्हें कुछ हो गया अनफॉर्चुनेटली तो आपके परिवार को जितने की आपने पॉलिसी ली है, सपोज़ किसी ने 40 या 50 लाख की एक पॉलिसी ली तो उसको उतना वो पैसा मिलेगा। उस पैसे का यूज़ फिर उसकी फैमिली कर सकती है, कोई छोटा मोटा बिजनेस खोल सकती है या कहीं इन्वेस्ट करके उससे इनकम लगभग उतनी। इसका मतलब इंश्योरेंस लेने वाले को ये ध्यान रखना चाहिए कि मैं जितनी मेरी फैमिली की आज इनकम है लगभग उसी स्टेज में रखें तो उतना इंश्योरेंस ले लेना चाहिए। पर वहीं पर इंश्योरेंस इंडस्ट्री को भी उतना ही ऑनेस्ट होना पड़ेगा कि जो इसका एक पर्पस है वो पूरा होता है या नहीं होता। दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट है। लेट अस कीप दैट असाइड, लेट अस सी हाउ इंश्योरेंस इंडस्ट्री वर्क्स। इंश्योरेंस इंडस्ट्री में जब भी कोई नई पॉलिसी निकालते हैं तो उसका वो प्रीमियम फिक्स करते हैं। अब उनका भी मैथमेटिक्स क्या है कि मान लीजिए उन्होंने 50 लाख की पॉलिसी बेचनी है और उसका एनुअल प्रीमियम वो 50 लाख की पॉलिसी के लिए 10 लाख नहीं रख सकते, कुछ मान लीजिए 10,000 रुपया महीना वो एक अमाउंट रखेंगे। अब 10,000 रुपया जो जो उस पॉलिसी को लेगा उसको एक साल में देना पड़ेगा। अब 10,000 रुपये देंगे और मान लीजिए 1,00,000 लोग उसको ले लेते हैं तो इट्स ग्रेट, क्योंकि 1,00,000 × 10,000 इतना अमाउंट कंपनी के पास आ जाएगा। फिर वो कैलकुलेट करते हैं कि जो 10,000 लोग ले रहे हैं इसको या 1,00,000 लोग ले रहे हैं उन लोगों में से क्या एक्सपेक्टेड है कि 1,00,000 लोगों में से कितने लोग एक साल बाद या 2 साल बाद या 3 साल बाद नहीं रहेंगे, क्योंकि कंपनी का खर्चा वही है। क्योंकि अगर कोई नहीं रहेगा तभी उसने उसको इंश्योरेंस देना है 50,00,000, अदरवाइज़ वो जो आपका अमाउंट इकट्ठा होता है कुछ कुछ पॉलिसी में उसके ऊपर कुछ इंटरेस्ट देकर, मान लीजिए आपने 20 साल की पॉलिसी ली और 10,000 रुपये पर मंथ है तो 20 × 10,000 आपको कितना बना 2,00,000 रुपया प्लस इंटरेस्ट मिल जाएगा। दैट इज़ नॉट ए लायबिलिटी ऑन द इंश्योरेंस कंपनी, क्योंकि वो उस पैसे को इन्वेस्ट करके जितना आपको देने वाले हैं उससे ज़्यादा ब्याज ले लेते हैं। उनके लिए प्रॉब्लम क्या है कि जब उनको इंश्योरेंस का कुछ दुर्घटना घट जाती है, कोई नहीं रहता तो उसके लिए इंश्योरेंस का मनी जो दे तो 10,000 था लेकिन उसकी इंश्योरेंस 50,00,000 की थी वो अमाउंट देना पड़ेगा, और उनको साल में 10 लोगों का देना पड़ता है, 10,00,000 में से या 500 का देना पड़ता है, उनको कैलकुलेट करना पड़ेगा ना, वो एट रैंडम नहीं ले सकते रिस्क। इसके लिए इंश्योरेंस कितना होना चाहिए ये तय कौन करता है? एक्चुरीज आई टेल यू दे आर वेल पेड पीपल। पूरी इंश्योरेंस और रिस्क इंडस्ट्री में एक्चुरीज ही हैं जो सारे फाइनेंशियल रिस्क के डिसीजन लेते हैं कि आप किसी को बेनिफिट दे रहे हैं तो उसके लिए क्या प्रीमियम लेंगे। और इसमें कुछ फैक्टर्स हैं इंपॉर्टेंट, जैसे एज, हैबिट्स, प्रोफेशन। एक 60 साल का आदमी एक पॉलिसी को लेता है 20 साल के लिए, उसकी अगले 2-4-5 साल में 10 साल में डेथ हो जाने की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है 20 साल में, और 20 साल के नहीं है तो एज फैक्टर इंपॉर्टेंट है। अगर आपकी एज ज़्यादा है तो आपकी पॉलिसी ज़्यादा होगी। आपकी हैबिट्स क्या हैं, आपका प्रोफेशन क्या है, आपको कोई डिसीज़ तो नहीं है। हैबिट से मतलब है कि आप बहुत ज़्यादा ड्रिंक करते हैं, आप किसी डेंजरस प्रोफेशन में तो नहीं है, आपको कोई बीमारी तो नहीं है, कोई फैमिली हिस्ट्री तो नहीं है। तो अब हम ज़रा बहुत जल्दी से देख लेते हैं कि किस तरह के प्रोफेशंस थोड़े आपको रिस्की लगते हैं। अगर कोई नॉर्मल ऑफिस में जॉब करता है
उसका कितना रिस्क इन्वॉल्व है या इसका जो एक कोयले की खान में काम करता है, तो आप देख कर समझ सकते हैं जो कोयले की खान में काम करता है, हु इज़ ए कोल माइनर माइनर, तो उसमें उसकी लाइफ को रिस्क ज़्यादा है, तो इसलिए उसका प्रीमियम ज़्यादा रखा जाएगा, क्योंकि बहुत प्रोबेबिलिटी है कि उसके साथ कोई एक्सीडेंट हो जाए, और जो बिल्कुल ऑफिस में बैठकर काम करता है उसके लिए शायद नहीं। तो इन सारे रिस्क को कैलकुलेट करने के बाद ही एक प्रीमियम फिक्स किया जाता है, ताकि कंपनी प्रॉफिट में रहे, और जब उसको ज़रूरत पड़े किसी को कंपनसेशन देने की, वो कंपनसेशन आराम से दे सके, उसके पास फंड्स होंगे तो वो कंपनसेशन देगी। तो हमने अभी थोड़ी बात की है, आई विल टॉक मोर ऑन दिस स्टैटिस्टिक्स और प्रोबेबिलिटी की इतनी एप्लीकेशंस हैं कि उनको बहुत जल्दी ख़त्म करना पॉसिबल नहीं है, एंड वी विल सी इन द कमिंग लेक्चर्स अ लॉट अबाउट दिस, नॉट ओनली अबाउट स्टैटिस्टिक्स एंड प्रोबेबिलिटी, अदर एरियाज ऑफ मैथमेटिक्स वी विल सी हाउ दे आर एक्चुअली हेल्पिंग इन दोज एरियाज जिनके बारे में हमने मैथमेटिक्स पढ़ते हुए कभी सोचा भी नहीं था। So that's all for today. Thank you very much for your patient listening.